અંકલેશ્વરમાં વસતા પ્રવાસી રાજસ્થાનના મતદારોની મુલાકાતે રાજસ્થાન લોકસભાના ભાજપાના ઝાલોર સિરોહીના ઉમેદવાર શ્રી લુમરામજી ચૌધરી તેમજ બારમેર જેસલમેરના ઉમેદવાર શ્રી કૈલાસિંહ ચૌધરી રાજસ્થાન સરકારના મંત્રી કે કે બિસ્નોઈ તેમજ તેમની સાથે રાજસ્થાન ભાજપના નેતાઓ મોટી સંખ્યામાં આજરોજ અંકલેશ્વરના ચિલ્ડ્રન થિયેટર ખાતે હરિહર કેમિકલના માલિક પ્રકાશસિંહ રાવલ દ્વારા રાખવામાં આવેલા સ્નેહ મિલન પ્રોગ્રામમાં હાજર રહ્યા હતા જેમાં અંકલેશ્વર હાસૂટના ધારાસભ્ય ઈશ્વરસિંહ પટેલ અંકલેશ્વર ઇન્ડસ્ટ્રીયલ એસોસિએશનના પ્રમુખ જસુભાઈ ચૌધરી પાનુલી ઇન્ડસ્ટ્રીયલ એસોસિએશનના બી એસ પટેલ તેમજ ભાજપના વિવિધ અગ્રણીઓ અને રાજસ્થાન સમાજના અગ્રણીઓ સાથે રાજસ્થાનના પ્રવાસી ભાઈ બહેનો મોટી સંખ્યામાં ઉપસ્થિત રહ્યા હતા आज अंकेश्वर की औद्योगिक नगरी में राजस्थान के प्रवासी बंधुओं से आने वाले लोकसभा चुनाव के मद्देनजर मिलने के लिए खूब युवा विधायक युवा जोश भारत माता की आज हम सिर्फ दो दोनों प्रत्याशी भारत बीच में जी के बारे में भी इनसे ही सुनेंगे हम आपको सभी रात में निमंत्रण देना है इसलिए आगे मंत्री जी और जो तो भी कलाजी भी है जो है वो बोलेंगे मैं आप सबका प्रवासी भाइयों का खूब धन्यवाद करता हूँ भी खूब सारी मेहनत करी से आज जो राजस्थान थी महानुभाव के उम्मीदवार जी से साथ भाजपा पदाधिकारी है એ લોકોનો પ્રવાસ છે અને અચાનક જ શોર્ટ ટાઈમમાં આ મેસેજ મળેલો પ્રકાશજીને અને મારી જોડે આવે અને કીધું કે ભાઈ આપણે એક એ લોકોનું સન્માન આપણે અહીંયા કરવું છે સ્વાગત કરવું છે એટલે આ પ્રોગ્રામનો રાખેલો ખાસ તો જે વાત કરી જોઈએ કે આપણે અહીંયા હોઈએ તો કોઈ બીનું પણ કામ હોય તો આપણી ફરજમાં આવે છે એમાં હું કંઈ એ નથી કહેતો જવાબદારીના ભાગરૂપે કોઈ કોઈપણનું કામ હોય ગમે તે સમાજનું હોય હંમેશા અંકલેશ્વર ઇન્ડસ્ટ્રીઝ એસોસિએશનમાં મારા બધા સાથી મિત્રો પણ પોઝિટિવ છે પછી બીજેપીના બી અમારા મિત્રો હોય કે એસોસિએશનના હોય કે કોઈ પણ સમાજના હોય જ્યારે પણ કંઈ નાનું મોટું કામ હોય તો અવશ્ય આપણે એમની મદદ બધા જ લોકો કરતા હોય છે હું મારી ફરજના ભાગરૂપે બધા કામ કરતો જાઉં છું અને ખાસ તો જે ઇલેક્શન આપણું લોકસભાનું આવી રહ્યું છે એના માટે ખાસ તો જે રાજસ્થાનના લોકો છે કદાચ એમનું વોટિંગ અહીંયા ના હોય તો રાજસ્થાન જઈને પણ વોટિંગ ખાસ કરે એ વખતે એવું ના વિચારતા કે આપણા એક વોટથી आगे तो प्रकट पड़ो आने से अन्यथा अगर आइतो अग्रणी कुछ अन्य ज्ञानें पां मारा गया कहीं भी काम होए तो यह आवश्यक जाना होजो अन्य जैसे जो बुधवार को जिसमें प्रतापी से बदलो आप तो ना अबाल पश्चिम लोकसभा सुबह और की तैयारी के लेकर जो ये हमारा जो प्रवास है और प्रवास के साथ आग, साथ में हमारे प्रदेश हमारे मंत्री महोदय आदरणीय कैलाश जी और राजस्थान सरकार के मंत्री और सभी प्रवासी भाइयों के बीच में आकर हमने निवेदन किया है कि आदरणीय नरेंद्र जी मोदी भारत के लिए इस देश के लिए 15 से 16 घंटा काम कर रहे हैं और इस देश का नाम भारत में नहीं पूरा विश्व के अंदर किया है और आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के हाथ मजबूत करने के लिए सभी प्रवासी भाइयों से हमने निवेदन किया है हाथ जोड़कर निवेदन किया है आने वाले चुनाव में लोकसभा के अंदर सभी जगह पूरे भारत में जहां जहां भी आपका वोट लग रहा है वहाँ वोटिंग करके आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के हाथ मजबूत करने हैं धन्यवाद जय श्री राजस्थान के लाखों प्रवासी भाई देश के विभिन्न कोनों के अंदर जाकर अपना बिजनेस या वहां पर कर्म भूमि पर जाकर काम कर रहे हैं और निश्चित रूप से वो सभी बहुत ही उत्साहित है ये लोकतंत्र का जो पर्व है जिसमें हमारे प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी तीसरी बार हैट्रिक मारेंगे और 400 प्लस भारतीय जनता पार्टी और एनडीए की सरकार बनी इसको लेकर आज प्रवासी भाइयों के बीच में आना हुआ यहाँ पे और सभी ने जिस तरह से आश्वासन दिया है कि हम तो सिर्फ चुनाव की डेट का इंतजार कर रहे हैं और हम सभी वहां आकर हमारे देश के प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी जो कि देश को आगे बढ़ा रहे हैं विकसित भारत बनाने का सपना को लेकर चल रहे हैं और जिस तरह से देश को इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत किया है देश के अंदर कनेक्टिविटी को जिस तरह से उन्होंने मजबूत किया है और इसीलिए प्रधानमंत्री जी नरेंद्र मोदी जो गरीब कल्याण की योजनाएं बनी है उससे हमारा देश आगे बढ़ चला है तो इसलिए प्रवासी बंधु जितने भी है उन सभी ने कहा कि जिस दिन हमारी डेट आएगी उसी दिन हम सभी हमारे देश का यह जो लोकतंत्र का पर्व है उसके अंदर हम जाएंगे और भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में मतदान करेंगे इसी निमित्त हम सभी आज यहाँ पर उनसे निवेदन करने के लिए आए आग्रह करने के लिए हम आए कि आप अपना वोट है वो इस देश को वोट दें और इसलिए आज इन सभी का हमें बहुत अपार समर्थन और आशीर्वाद मिला है आज लोकसभा के उम्मीदवार जैसलमेर बाडमेर से मंत्री जो अभी प्रचंड मंत्री है कैलाश जी चौधरी और हमारे जालोर सिरोही लोकसभा के उम्मीदवार श्री लंबा जी चौधरी ये अंकलेश्वर पधारे इनके साथ में सिरोई जालोर बाड़मेर जैसलमेर बालोत्रा ये पूरे जिलों का पूरा बीजेपी कार्यकारिणी की पूरे सब अधिकारी थे सब इधर आए इधर प्रवासियों का एक आयोजन रखा गया उसमें सब आपने प्रवासी बंधुओं को उनसे मुलाकात हुई सबको मिली और उनको उन्होंने बोला कि भाई ये जो आने वाले इलेक्शन है लोकसभा के उस इलेक्शन में सभी को वहाँ आके एक एक को मत देने है और बीजेपी को जबरदस्त वोटों से जिताना है ऐसा सबको इधर संकल्प दिया और बहुत ही अच्छा लगा सब मंत्री जी आए थे इधर प्रशासन की भी व्यवस्था अच्छी रही पुलिस भी बहुत सपोर्ट किया हमारे मीडिया के भी सुबह से इधर सब थे कुछ लेट हुआ तो कुछ थोड़ा डिस्टर्ब हुआ बाकी बहुत बढ़िया समर्थन रहा सबका और मोदी जी का जो है चार पार का नारा वो अभी एक सौ एक टका पूरा होगा धन्यवाद आभार કુકુડી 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 tuturi tuturi tuturi